तो हेलो गैस, हम सुबह सुबह जा रहे हैं हरियर फॉल्ट पे। तो देखो हम बाइक लेके जा रहे हैं। तो देखो, तो गैस हम इधर आ चुके हैं। इधर से बहुत दूर है, 2-3 घंटा लग जाएगा लगभग। तो देखो, बहुत ठंड लग रही है इधर। बहुत अच्छा मौसम है और बहुत मज़ा आने वाला है। तो देखो, तो दोस्तों लाइक कमेंट और शेयर ज़रूर कर देना। जो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब भी कर देना। फर्स्ट टाइम एक वीडियो डाला है और बनाया है। तो उधर वो देखो, पहाड़ी पे उधर ऊपर किला है, उधर से बहुत दूर है। देखो, पहले पे देखो, पहाड़ी पे ऊपर किला है और यहाँ से बहुत दूर है। तो देखो, हम चॉकलेट खा रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा दम ना रख सके इसलिए। बहुत जंगल जंगल है इधर। और ये देखो, बहुत अच्छा दिख रहा है ऊपर भी। देखो, तो ये बहुत अच्छा लॉग बनाता है। इसका नाम है अजित दरवान। ये उदय दानकर है। बहुत दूर है, आपको भी जाना हो तो ज़रूर जाए। बहुत अच्छा है, बहुत मज़ा आता है। देखो, ये बहुत जंगल है इधर। कैसे जा रहा है, ये नहीं है, देखो यार। तो देखो, ये गर्दी देखो भाई लोग, कितनी गर्दी है, बहुत भीड़ है। तो देखो, ऊपर देखो, एक एक जन कर रहा है धीरे धीरे से नीचे। देखो, एक एक जन कर रहा है। तो बहुत बहुत भीड़ है और बहुत ऊंचाई पे है। तो देखो, ये भीड़ देखो, बहुत टाइम होने वाला है हमें घर जाने के लिए। तो देखो, अभी तक ऊपर भी नहीं गए, बीच में भी है। तो देखो, ये देखो, इधर आ गए ऊपर, अभी भी ऊपर है बहुत। इधर आ चुके हैं, इधर देखो, इधर तो देखो कैसा होगा।